एक जंगल में एक खरगोश अपनी तेज दौड़ पर बहुत घमंड करता था। एक दिन उसने धीरे चलने वाले कछुआ को दौड़ का चैलेंज दिया। दौड़ शुरू हुई। खरगोश बीच रास्ते में सो गया, सोचकर कि कछुआ तो कभी नहीं जीत सकता। लेकिन कछुआ बिना रुके धीरे धीरे चलता रहा और आखिर में फिनिश लाइन पार कर गया। जब खरगोश उठा तो देखा कछुआ जीत चुका था। सीख, घमंड नहीं, लगन और धैर्य से ही जीत मिलती है।